अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, आप देख रहे हैं नुमान मोबाइल सॉल्यूशंस। तो आज हमारे पास है इन्फिनिक्स का हॉट 10 प्ले और इसमें जो है ना चार्जिंग पॉइंट का मसला है। तो हमारे पास सेम इसी तरह दूसरा मोबाइल है, उसमें आपको हम चेक कराएंगे केबल लगे हमने लगाया है इस पर और ये देखो चार्जिंग शो कर रही है। तो फ्रेंड्स अभी वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड करते हैं हम, ताकि आप जो है ना कम वक्त में बहुत कुछ सीख सके, यही हमारी कोशिश होती है। तो अभी हम जो है ना इसके स्क्रू सारे खोलेंगे और फिर आपको दिखाएंगे इसकी चार्जिंग पोर्ट, और उसमें से हम जो है ना चेक रिप्लेसमेंट करेंगे, वो भी इजी तरीके से। तो हमने ये पट्टी निकाल दी इसकी, ये एंटीना निकाला और ये वाइब्रेटर। तो भी हम जो है स्ट्रिप बार लाते और माइक का ख्याल रखते हुए जो आपको बताया था हीट टेप लगा के, और पीसीबी होल्डर में हम इसे लगाएंगे। और माइक का ज़्यादातर ख्याल रखना चाहिए, क्योंकि आपको पता है कि जितना ये आसान भी है तो उतना मुश्किल भी है ये। तो फ्रेंड्स ये हम पीसीबी होल्डर में सही तरह इसे पंच करते हैं पहले। अभी जो है ना हमने हीट गन की, ये देखे ये हमारे पास जो है ना जैक है यूँ। तो हमें टेम्परेचर रखना 400 पे, एयर 300 पे रखना है। और हमेशा जो है ना आपने हीट गन को हिलाते रहना है, एक जगह में ना रखना है। एक जगह से ये है कि इसकी प्रिंट और अगर कनेक्टर होते हो तो वो ख़राब हो जाते हैं। तो हमने ये न्यू जैक लगा लिया है। अभी इसे हम जो है ना सोल्ड करेंगे और थोड़ा से और पक्का कर लेंगे हम, ताकि ये जो है ना नेक्स्ट टाइम के लिए लेनी। और ये इसके 5 पिन होते हैं आगे वाले, उसे हम सही सोल्ड कर लेते हैं और इसकी साइडों से भी, ताकि ये पक्का हो जाए और नेक्स्ट टाइम के लिए ये कोई मसला ना करे। तो जितना हो सके आप जो है ना जैक अच्छा लगा के दे। और सेम हॉट 8, 9 और टेक्नो के भी तकरीबन यही स्ट्रिप होते और उनमें यही जैक लगे हुए होते। तो इंशाल्लाह आप ये वीडियो जब देख लेंगे पूरी तरह, तो इसमें जो जो ट्रिक आपको बताया गया है उसी पे चलते रहेंगे, तो आप ये सारे चेंज कर सकते हैं। तो हमने वॉच भी कर लिए। अभी हम जो है ना इसे फिर से अपने पीसीबी में लगाएंगे। ये आप चाहे तो इसमें इसकी रबड़ लगाए या नहीं लगाए मसला नहीं है, मगर ये है कि ये पार्ट्स है तो उसे लगाना चाहिए, अच्छी बात है। तो हम इसे जो है ना अगेन उस पर लगा लेंगे और ये हम अभी फिट करने जा रहे हैं। तो वीडियो को थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड करेंगे, फिर उसके बाद आपको चेक करा के दिखाएंगे। बाकी जैसे सेम निकाला था तो वैसे ही सेम है अगेन फिटिंग में। तो हमने वही पट्टी लगा ली इसकी। अभी इस पर हम जो है ना स्क्रू लगाएंगे इसके सारे। वीडियो में फास्ट फॉरवर्ड इसलिए करता हूँ ताकि कम शॉर्ट वीडियो हो और आप उस वीडियो में समझ सके, ताकि इसमें आपका टाइम भी वेस्ट नहीं हो और आप इसे जल्दी सीख सकें। तो अभी हमने सारे स्क्रू लगा लिए और फिटिंग कर रहे हैं इसकी। अभी हम चेक करते हैं इसे केबल लगा के। तो ये हमने भी केबल लगा लिए और देखते हैं। ये देखो फ्रेंड्स उम्मीद है कि आप बहुत कुछ सीखे होंगे। मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।